सर आप हस्बैंड वाइफ है? हाँ। तो आपने दोनों ने ट्रीटमेंट लिया है। आप कहाँ रहते हैं? हम बंगाल में रहते हैं। बंगाल में। और आप बता रहे थे कि मैं 1 साल से वीडियो देख रहा था। हाँ, 1 साल से। 1 साल से। और आपको बीमारी कितने टाइम से थी? 11 साल से मेरा बीमारी है। 11 साल से। हमने ट्रीटमेंट दिया, आपको कैसा लग रहा है? अभी तो हल्का महसूस हो रहा है। अच्छा लगा। तो मैम मतलब क्या नाम है, आपको कैसा लगा है? हमको भी अच्छा लगा। अच्छा लगा है? तो ऐसा तो नहीं है जैसे आपने दोनों ने देखिए विश्वास करके 1 साल से वीडियो देख रहे थे और आपने पैसा खर्च किया, तो ऐसा तो नहीं है कि आपका पैसा बेकार चला गया? नहीं, ऐसा नहीं। ऐसा विश्वास है कि आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे? बिल्कुल ठीक होंगे। मैं जो सच्चाई है वो सच्चाई बता रहा हूँ। आप बिल्कुल ठीक रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे, वजन उठाएंगे, भागेंगे, दौड़ेंगे, कूदेंगे। देखिए अपनी प्रॉब्लम थोड़ी सी और बताएं, वो भी वीडियो बना रहे हैं। अपनी प्रॉब्लम बता, क्या क्या प्रॉब्लम थी आपको? मेरा साइटिका था। अच्छा। और गर्दन में भी दर्द था। जी जी। हाँ, सर भारी रहता था, सीने में जैसे बोझ एक भारी भारी सा लग रहा था सीने में। और तुम बता रहे जलन भी? हाँ, पीठ में, गर्दन पे, सर पे जलन हो रहा था। जलन स्टार्ट नहीं है? अभी हल्का है। हल्का। तो आप खुश हैं? स्वस्थ रहें। आप नहीं डिप्रेशन में चले जाते सब लोग, आप ठीक हो जाए। अच्छा ये बताइए आप कहाँ से? रांची झारखंड से सर। रांची झारखंड से। अपनी प्रॉब्लम बताइए सारी। सर प्रॉब्लम मेरा है हार्ट साइड से यहाँ से लेके पूरा पीछे यहाँ तक दर्द देता है। ये माथा बहुत जोर दुखता है, चक्कर भी मारता है और पीछे ही जगह ये भी आता है। जी। अच्छा दूसरी बात ये आपको आपने हार्ट में कितना पैसा खर्च कर दिया? हार्ट में सर कम से कम 1,30,40,000 रुपये खर्च। 1 लाख 1.5 लाख रुपये खर्च कर चुके। ठीक है, ये भी यही प्रॉब्लम बता रहे थे आप। 1 मिनट, आप बिल्कुल हम आपसे जिम्मेदारी लेते हैं जी। बिल्कुल ठीक रहेंगे और मैं समझता हूँ आप हमेशा ठीक रहेंगे जी। हमेशा ठीक रहेंगे। घबराहट टाइप का टाइप लगता है सर। वो न घबराहट होगी ना डर लगेगा, तो मेरी डर टाइप में भी आ जाता कि ऐसा ना हो कि मैं किसी दिन अटैक हो जाए, मुझे पैरालाइज हो जाए। कोई डरने की जरूरत नहीं है। अभी ट्रीटमेंट देंगे, अभी आपको खुश हो गए, आप कहेंगे कि हाँ मुझे बहुत आराम है। जो आज तक तुमने 1.5 लाख रुपए में नहीं आराम मिला होगा वो आज आराम देंगे। ठीक है।